फ्रॉम द शॉर्ट ब्रेक. आई होप कि आपको ज्यादा इंतजार ना करना पड़ा हो. जोया ने इतना सा ब्रेक आपको कहा था, जैसे कि हम जोया ने आपको बोला था वैसे ही हम लोग वापस आ गए हैं. जल्दी से टॉपिक मैं आपको दोबारा बता देती हूँ. टॉपिक हमारा ये है कि अगर आपका कोई दोस्त आपको धोखा दे दे तो आप कैसा फील करेंगे, और अगर प्रॉमिस तोड़ना क्या अच्छी बात है, छोटी बात है या बड़ी बात है. आप जल्दी से हमें फ़ोन करके बताएं. कॉल करने के लिए नंबर है 3225-4673. मैंने सब रट्टा लगाया हुआ है ब्रेक में, मैं यही करती हूँ. तो जोया को नंबर तो याद नहीं हुआ, कॉल पे नंबर चल रहा है. अभी हमारे पास एक कॉल है, कॉल लेते हैं. हेलो, हाय, हाउ आर यू? आई एम फाइन, व्हाट अबाउट यू गाइस? ओह, वी आर गुड, यू टेल. आई एम फाइन, आई एम कूल. So how are you guys? Like, what you guys doing? Your show is going great. I saw your show last night. Oh, like, thanks a lot. So what are you up to? Nothing. I was just doing like nothing. Totally nothing. I was like busy. Not even watching our show? Yeah. Not even watching our show? Actually, my dad is watching news and all this stuff, so I cannot interrupt him. So that's why I can go. I will watch your show, record. Oh, that's right. That's good. Acha, do you know the topic? Yeah. The topic of our show today? I guess it's like if somebody broke your promise and what will be your reaction or something like that. Yeah, exactly. Yeah, so I think I have no issue with that. Like, for 5 minutes, I feel like bad thing. But afterwards, I'm okay with it. Like, she says she has no issues with that. So all like, your friends. No, the thing is, I'm I have been to bad situations. Like, I have like both of them broke ki promise. So like, you have a very lovely voice, and you look like you're very young. Itni young age mein you face so many things. Girl power. Bad luck. I call that bad luck. I was so nice to people, and people were so too nice to me. That's good luck for you then. That's now, great. Mashallah, so now I know how to handle these kind of situations. So where are you calling from? I'm calling from Karachi. Karachi, what do you say about the weather today? Ah, it's cute. I hate rain. Oh, you hate rain? Oh, that's strange. Yeah, my sister and everyone is out and they are enjoying and having fun, and I was like, come on, kab khatam hogi? Chalo, I'm sure ab tak to khatam ho gayi hai, so you'll be happy. आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा. Would you like to say something else? Yeah, whatever the next song is or whatever you guys are doing is fantastic. And next song goes out to my friends, to Alina Haja, Yusra, Sobia, Kaima, MK, Zakia, PK, Momna, Fah, Sani, Arisa, Hamam, Nal, Alright. Today, everyone at it. Oh my God, that's great. We'll let you. Play Kruger, and I like one more thing. On your birthday, play your birthday. I didn't like able to call you. Actually, call बहुत बर्बरी जा रहा था. So like. I would have wished you guys, but I'm so sorry. Chha, koi baat nahi, you can wish us belated happy birthday. Yeah, belated happy birthday. It was nice talking to you. Awesome, very lovely. Seriously. It was nice talking to you. बहुत अच्छा लगता है जब ऐसी कॉल आती है. कीप वॉचिंग प्ले टीवी, कीप वॉचिंग गर्ल पावर. स्वीट कॉलर. शी सेज बाय. तो बहुत अच्छा लग रहा था इनसे बात करके. काफी अंग्रेजी बोल रही थी, हमें समझ में आ रही थी. But then she was like, I don't care, I don't really give a damn about that's this. I guess that's cool. किसी को कोई issues with us. अच्छा, हमें आवाज आ रही है. प्रोड्यूसर साहब, प्लीज कॉल काट दें, आप हमें डिस्टर्ब ना करें. जी, प्रोड्यूसर साहब थोड़े से जो है कभी कभार इनके साथ हो जाते हैं, रोजा लग जाता है, बिजी हो जाते हैं वो. तो ऑडियो वाला जो बंदा है वो प्रोड्यूसर मेरे कान में बोल रहे हैं कि ऑडियो वाले बंदे की गलती है. भाई मेरी तो नहीं है, कल वैसे ही हमारा फड्डा हो गया, आज भी फड्डा नहीं होना चाहिए. तो हम चलते हैं अब हमारे कुकिंग सेगमेंट की तरफ, जिसके बारे में हमने आज बात ही नहीं की, क्योंकि शायद आज हमारे पास बहुत सारी बातें थी करने के लिए. आगे भी हम बहुत सारी बातें करेंगे, लेकिन पहले आपको मिलवाते हैं हमारी शेफ से, जिनका नाम है हिर्रा. कैसी हो? I'm fine. How are you? I'm good too. क्या बनाने वाली हो? आज मैं बनाने वाली हूँ पुडिंग. पुडिंग? अच्छा, एग पुडिंग? जी, एग्जैक्टली एग पुडिंग. ग्रेट ग्रेट. और ये कितनी छोटी सी लगती है, और तुम सीखो को जोया इनसे, इतनी छोटी उम्र में कुकिंग करने आई है टीवी पे. दिस इज गर्ल पावर. फॉर जोया नो कुकिंग, बट फॉर हिरा इट्स ऑल कुकिंग कुकिंग. तो बताओ, इंग्रेडिएंट्स बताओगी कुछ पुडिंग के? या श्योर. इसके लिए पहले हम लोग लेंगे दूध, मिल्क लेंगे. उसके बाद इसको लाइक बॉईल करने रख देंगे. उसके अंदर हम लाएंगे शुगर 2 टेबल स्पून. देन वी ऐड, वी टेक एग वाइट, एंड इन दिस वी ऐड 2 टेबल स्पून मैदा. सो नाउ वी कैन बीट इट, एंड देन वी ऐड एग योक.
सो द नेक्स्ट स्टेप इज दैट कि हम इसको मिक्स करके दूध के अंदर रखेंगे और फिर इसको वापस से पकने रख देंगे. ओहो वाओ, सो पहला स्टेप में अच्छी सी रेसिपी लग रही है ये और काफी सारे इंग्रेडिएंट्स हैं. आई एम श्योर जोया के ऊपर से, सर के ऊपर से गुजर गई होगी, हमको कुछ समझ नहीं आया होगा, लेकिन कोई बात नहीं, मैं इनको ब्रेक में समझाऊंगी. ब्रेक होती किस लिए, ताकि मैं जोया को समझाती रहूं और शो चलता रहे, वरना शो तो चलेगा नहीं. ये मुझे जरूर मार गई होंगे लड़ाई में. और हमारे एक कैमरामैन हैं जो हंस रहे हैं इस वक्त और बैठे हुए फुल अय्याशियों में बैठे हैं, आराम कर रहे हैं, कोई काम वाम करना नहीं है, काम है नहीं, रोजा वोजे रखना नहीं है, बस बैठना है उनको यहाँ पे. खैर हिरा, तुम कंटिन्यू करो अपनी पुडिंग, तब तक हम थोड़ी सी बातें करते हैं, फिर दोबारा वापस आएंगे तुम्हारे पास. ओके, मैंने हिरा से बात की है. ये नॉक नॉक. श्योर, आई एम स्टार्टिंग. हिरा इज आई गेस वेरी बिजी विद हर रेसिपी. चलो तो उसको हम तंग नहीं करते, हम आगे बातें करते हैं. फिलहाल आपको तंग करती नहीं, आप मुझे तंग नहीं करें. क्या कहेंगे आप, मुझे बताएं आप क्या कहेंगे टॉपिक के बारे में. किस बारे में टॉपिक के बारे में? कौन सा टॉपिक? वही टॉपिक जो आज का है हमारा. आज का क्या टॉपिक है यार? लेट मी थिंक. शॉपिंग था? नहीं. बारिश? नहीं. अच्छा चलो कोई और बात पूछ लेती हूँ मैं तुमसे. आप वादे के बारे में क्या कहेंगी? कोई प्रॉमिस तोड़ जाए तो आप उस ये जब से घर से आई है ना, इसको वादा वादा ही सूझ रहे. पता नहीं इसने घर पे कुछ यार, मैंने सोचा किसी ने इसका वादा जरूर तोड़ा है या फिर इसने खुद वादा तोड़ा है, क्योंकि इसने मुझे गाड़ी में आते ही बोला है कि भाई वादे के ऊपर हमने टॉपिक रखना है. और मुझे इतना अच्छा लग रहा था कि आप बहुत बातें कर सकते हो इस बारे में, यू नो कि टॉपिक. हां मैं बहुत बातें कर सकती हूं इस बारे में, हर बारे में बातें कर सकती हूं. मैं बीजे हूं, क्या करूं, नेवर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है. तो खैर अब तुम्हें मैं बताती हूँ कि पहली बात जो हमने दोस्तों के बारे में पूछा कि अगर कोई दोस्त धोखा दे तो मेरी लाइफ में, जैसे कि मैं पहले हमेशा से बताती हूँ कि फ्रेंड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट इन माई लाइफ. ठीक है, दे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और अगर कोई दोस्त मेरा ट्रस्ट ब्रेक करे, अच्छा मेरे दोस्त बहुत आसानी से भी बन जाते हैं और मेरे अंदर ये बात है कि मैं ट्रस्ट बहुत जल्दी करती हूँ, विच इज़ नॉट अ गुड थिंग, बट देन आई एम लकी इन दिस केस क्योंकि मेरे ज़्यादातर फ्रेंड्स इस तरह से नहीं करते. लेकिन अगर कोई फ्रेंड कभी इस तरह से करेगा तो आई विल गेट रियली हर्ट. और जिस तरह से हमें अच्छा, तो क्या करूंगी? मारना तो नहीं शुरू करूंगी. जरमीना ने जैसे हमें बताया कि मैं रोना शुरू कर दूंगी, मैं भी रोना शुरू कर दूंगी. बिकॉज नहीं, मैं सबके सामने नहीं रोती, लेकिन कभी कभार होता है. मुझे पता है तुम हमेशा से वो डैडी सी लगी, यू नो, वो डैडी बेबी डैडी कुड़ी वो तो मैं हूँ. और आप लोग भी, अगर आप लोगों को कोई टिप्स चाहिए इन चीजों के लिए तो आप बिल्कुल जरूर फोन कर सके. मेरे अंदर आपको पावर दिख ना रही हो, लेकिन बहुत पावर है. तो खैर, तो ये सीन है. और अगर प्रॉमिस ब्रेक करने की जहां तक बात है, मैं ना कभी प्रॉमिस करती हूँ. जो लोग होते हैं ना कसमें, बैड जो लोग होते हैं, जो लोग होते हैं, आई डोंट बिलीव इन प्रॉमिसेस. ठीक है, मैंने एक तो बात सुना है, जो लोग कसमें खाते हैं वो सबसे बड़े झूठे होते हैं. कसमें इज हाँ डिफरेंट, बट देन प्रॉमिस इज लाइक आप किसी पॉजिटिव चीज पे भी प्रॉमिस कर सकते हो. जैसे कि अभी तुमने मुझसे प्रॉमिस किया, देखो प्रॉमिस इस चीज पे या मैं तुम्हें लेके जा रही हूं शॉपिंग पे. सही बात है, तुमने प्रॉमिस किया था कि तुम मुझे इफ्तारी पे बुला रही हो, इसलिए तुम आई नहीं हो, इफ्तारी पे नहीं बुलाया है. अल्लाह, तुमने मुझे कब बुलाया? अच्छा खैर, हमारी बहुत लड़ाई हो गई है. तो सीन ये कि भाई प्रॉमिसेस में आई डोंट बिलीव इन प्रॉमिसेस. ठीक है, जो बात जो चीज़ करनी है वो प्रॉमिस के बगैर भी करनी है. ठीक है ना? तो बाकी और दूसरी बात ये भी कि लोग जो कसमें खाते हैं, यार अल्लाह की कसम यार, यार खुदा की कसम यार, आई डोंट बिलीव इन ऑल दैट सीरियसली. अगर कोई कसमें खाते हैं तो मुझे लगता है यार, तो फिज़ा के सामने किसी ने कसम नहीं खानी, फिज़ा ने बूम. हाँ, मेरे सामने कोई कसम नहीं खानी, वरना मैंने जो है ना, अभी मेरे पास एक चाकू भी रखा हुआ है जो अभी ग्रीन रूम में रखा हुआ है. और अभी मेरे एक कैमरामैन मेरी झूठी तारीफें कर रहे थे, तो मैं उनकी तरफ बढ़ी आगे, लेकिन उनकी शक्ल, मासूम सी शक्ल देख के मुझे जो है तरस आ गया. मेरे बच्चों जैसे हैं वो. मेरे तो साथ को समझाया नहीं, करो यार माफ कर दो, जाने हाँ, दो, कोई बात. कुछ कैमरामैन भाइयों जैसे, लेकिन कुछ बच्चों जैसे हैं, छोटे छोटे से कैमरामैन है. तो खैर, बहुत आज कैमरामैन की बातें होगी, बहुत खुश हो गए, स्टार बन गए भाई, तुम लोग स्टार बन गए आज, खुश हो जाओ. नहीं यार, अच्छी बात है, पूरी टीम को अप्रिशिएट करना चाहिए भाई. आफ्टर ऑल हम जो नजर आ रहे हैं वो कैमरामैन की वजह से ही नजर आ रहे हैं. सो या अच्छा, बड़ी कोई बात की है यार, बड़ी कोई बात की है, कैमरामैन की वजह से नजर आ रहे हैं, ये बात तो सही है, नजर आ रहे हैं हम लोग. और ये लोग दिल में मुझे भी गालियां दे रहे होंगे, मेरे फेवरेट कैमरामैन आ चुके हैं सेट पर. अब हम फिजा ये नहीं कर सकते कि उनको इधर बुला लें, तो हम अपने टॉपिक पे ही आते हैं. अच्छा चलिए भाई, टॉपिक के बारे में आपने भी बता दिया, मैंने भी बता दिया. आप काम आप लोगों का है कि आप लोग हमें फ़ोन करके बताएं कि आप लोग क्या सोचते हैं टॉपिक के बारे में. कॉल करने के लिए नंबर हम दोबारा जोया से और कॉल आ गई. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. सद्दाम बात कर रहा हूँ. कैसे हैं आप सद्दाम जी? बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाएं.
मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। टॉपिक के बारे में देखिए, जहाँ तक मेरा ख्याल है कि मैं ये समझता हूँ कि अगर मेरे हमसफर या मेरे दोस्त या मेरे साथी के छोड़ जाने में अगर मेरी कुछ गलती है तो फिर मैं उसे मनाऊंगा, ठीक है ना, जैसे भी कोशिश करके उसके पीछे भाग दौड़ करके या किसी और को। लेकिन बात हमने ये की है कि अगर आपका दोस्त आपको धोखा दे, आप नहीं आपका भरोसा तोड़े, आपको धोखा दे, तो आप क्या करेंगे? जी तो मेरा ख्याल ये है कि मैं उसके पीछे बिल्कुल नहीं दौड़ूंगा और बिल्कुल उसके पीछे वो जैसे लोग आंसू बहाते हैं और रोते हैं कि मेरा हमसफर मेरा दोस्त मुझे धोखा दे गया छोड़ गया, ठीक है ना, मैं अपनी लाइफ बिल्कुल सही तरीके से जो है ना गुजारूंगा। बहुत अच्छी बात है, यही स्पिरिट होनी चाहिए। मैं हमेशा कहती हूँ कि कॉन्सिक्वेंसेस चाहे जो भी हो आपको खुश रहना रहना चाहिए। जी जी। जैसे मैं रहती हूँ और आप लोग भी रहा करें। दूसरी बात हमने पूछी थी कि अगर कोई आपका वादा तोड़े, प्रॉमिस करे आपसे, प्रॉमिस करके लोग तोड़ देते हैं, प्रॉमिस को इतनी बड़ी डील नहीं समझते, आपको क्या लगता है प्रॉमिस बड़ी डील है या नहीं है? जी मेरे ख्याल में प्रॉमिस बहुत बड़ी डील है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि वादा नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। पहली बात तो ये है कि वादा नहीं करना चाहिए और अगर बंदा करे तो उसको निभाना चाहिए, ठीक है ना। बहुत अच्छी बात है, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, थैंक यू सो मच, कीप वॉचिंग गर्ल पावर, कीप कॉलिंग। चलो ये पॉजिटिव पॉइंट है, बाकी व्यूअर्स भी जो देख रहे होंगे उनको भी सुन के पता चला होगा कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। कुछ लोग होते हैं ब्रेक इन टू पीसेस, कैन आई रिपीट, वादा नहीं करना चाहिए एंड फिजा से आगे ट्रिक्स लेनी चाहिए कि वो बताएं कि अगर कोई वादा तोड़ दे तो उनको कैसे मारा जाए। इज इट ट्रू कि मैंने कोई बोंगी मारी? अच्छा मैं जोया को देख रही हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आया, सीरियसली कुछ समझ नहीं आया कि बोलना क्या चाह रही, फुल एक्शंस के साथ बोल रही है वादा नहीं करना चाहिए और फिजा को बैड एक्शन नहीं थे। एनीवेज ओके चले अब हम लोग इस बात समझेंगे, जोया की जरूर समझेंगे, इनसे एलैबोरेशन लेंगे। यहाँ पे हम आप समझ ही गए होंगे कि हम ब्रेक लेना चाह रहे हैं, मेरी टोन जब ऐसी हो जाती है तो हम ब्रेक ही लेते हैं, इतनी सी ब्रेक। तो जोया इतनी सी या बड़ी कर दें थोड़ी? नहीं, नहीं, फिर ब्रेक में तो प्रॉब्लम होती है। डोंट गो एनीवेयर, वी विल बी राइट बैक ऑन गर्ल पावर।